आज सर्दी खांसी नजला जुकाम घर घर की परेशानी है। जिसे देखो कोई कफ सिरप ले रहा है, एंटीबायोटिक ले रहा है, कोई एंटी एलर्जिक ले रहा है, कोई स्टेरॉइड ले रहा है। हम अपने सेहत के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। दोस्तों, आपके किचन में सर्दी खांसी से लड़ने की बहुत जबरदस्त चीजें मौजूद है। तुलसी के गुणों को पहचानिए, हल्दी को पहचानिए, अदरक को पहचानिए, मुलेठी को पहचानिए, कलौंजी की खूबियों को जानिए, शहद को जानिए, गुड़ को जानिए। आप यकीन मानिए कि अगर इनके बारे में अच्छे से आप जान लेंगे तो खांसी का नामो निशान नहीं होगा और आपकी इम्यूनिटी चरम पे होगी। मैं इस बारे में डिटेल में बात करूंगा बाद में।